ध्यान दीजिए, ये है एक जायरोस्कोप, आज की दुनिया की सबसे कठिन गेस्ट टेक्नोलॉजी में से एक। जब इसे नॉर्मली किसी पर खड़ा किया जाता है तो यह गिर जाता है या फिर फिसल जाता है, लेकिन जैसे ही इसका पहिया घूमता है तो पूरी दुनिया बदल जाती है। आज के मॉडर्न फाइटर जेट्स में भी इसी का इस्तेमाल किया जाता है, जो उन्हें हार्श से हार्श वेदर में भी बैलेंस रखता है। साथ ही समुद्र की लहरों से लड़ने वाली सेल्फ बैलेंसिंग बोट, रोबोट्स, बड़ी से बड़ी टाइप 1 जैसी बिल्डिंग्स में भी जायरोस्कोपिक टेक्नोलॉजी का हाथ है। यह मॉडर्न टेक्नोलॉजी की रीढ़ बन चुका है।